Hey guys, welcome back to my channel Curls Books and Bites. My name is Mohita. This is Hyderabad Day 2 and today's agenda is all about checking out the palaces and forts in Hyderabad. The highlight of today's episode is Falaknuma Palace, which is not open to the public regularly, and the only way of visiting this beauty is through Telangana tourism, that too only on weekends. So this tour includes a trip to the Chaumahala Palace and ends with the Golconda Fort. But before we begin the tour though, we are headed for breakfast at the Roastery Coffee House. We had Andhra food breakfast planned for today, but due to some reasons, we could not cover that. So instead, we are headed to this beautiful looking cafe. We have reached Roastery Coffee House and this is such a beautiful and tranquil place. बस मेरे पीछे ही एक पार्क है और यहाँ का एंट्रीवे भी इतना प्यारा है. बहुत ग्रीनरी है यहाँ पे. This place is super famous for coffee. Various kinds of coffee available जो आपको normally कहीं पर नहीं मिलेंगी. I'm not a coffee expert so I wouldn't understand what is what really, but they have like an ample and a huge collection of coffee. अंदर एक coffee machine भी है बहुत बड़ी सी, तो it's a pretty cool place. So we have ordered for a mutton keema masala omelette. So this is eggs stuffed with keema. और इसमें चीज़ भी है. आई एम ओपनिंग दिस ऑमलेट फॉर यू. ओह, देयर इज अ लॉट ऑफ कीमा इनसाइड. चेक दैट आउट. लेट्स गिव दिस अ ट्राई. दिस इज माय फर्स्ट बाइट फॉर द डे बाय द वे एंड इट्स ग्रेट. ओह, दिस इज ब्यूटिफुल. तो कीमा इज लाइक सो क्रीमी एंड स्लाइटली हायर इन सॉल्ट. Goes very well with the eggs because the egg is like slightly less salted. So combination itna acha lag raha hai. Oh, this is so good. Humne ek aur cheez mangwai hai jo hai honey sun dried coffee. It's just like normal coffee to me. Really not a coffee expert. I'm going in for this sausage. ये इसका crust काफ़ी crispy लग रहा है. Oh wow! और अंदर से बहुत peppery दिख रहा है मुझे. So this is chicken sausage. ज़्यादातर heat आ रही है peppers में से. Oh, this is a good breakfast to have. I'm going in for this hash brown next. बहुत light है. Oh, look at that. It's like really, really very light and greasy too, because it is a hash brown after all. So second dish hai, wo hai barbecue chicken sandwich. The bread looks very light. It seems to be very nicely grilled. It's nice. It's slightly sweet because the barbecue sauce is sweet. Very creamy. And there actually are a lot of vegetables inside it. That looks so impressive. Wow. I'm going to divide this in two halves and then I'm going in straight for the yolk. Check that out. Check it out. The yolk is like slimy and yellow and bright, just the way I like it. We should have just ordered eggs, different kinds of eggs straight up. These guys make really amazing eggs. Superb. The bell pepper is like really very, very sweet and it's almost raw, right? So amidst the soft yolk and like the firm but tender white of the egg, the bell pepper is giving such an amazing sweet bite. So I have with me my vanilla affogato. Such a unique dish and very, very simple actually. It has just two flavors, vanilla ice cream and hot coffee. But the two different temperatures make for such a wonderful dessert. So I have poured the hot coffee on this and I'm just going to go in for the ice cream now. The coffee is extremely bitter and the vanilla very, very sweet. This is such a unique flavor set to have, and the vanilla that they have used is also of extremely high quality. I can actually see the vanilla pod beans present inside the ice cream.
You know, as you like mix both the coffee and the vanilla ice cream together, and once it starts melting inside of your mouth, it just gets creamier and smoother by the minute. Bahut badhiya combination hai ye. So that was quite a heavy breakfast, but since we are anyway going to skip lunch, that's cool. At 1 o'clock, we have to reach our bus stop. चौमहला पैलेस में अंदर फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है, तो आई हैव टू वर्ड माय एक्सपीरियंस एट द एंड ऑफ द डे. सो नाउ वी आर एंटरिंग द चौमहला पैलेस, लेकिन अंदर ये कैमरा अलाउड नहीं है, तो पता नहीं अब कहाँ तक मैं ये शूट कर पाऊंगी. नॉट अलाउड टू कैरी DSLR कैमरा. फोटोग्राफी वीडियोग्राफी इज अलाउड, बट ओनली थ्रू मोबाइल कैमराज, एंड वी पे 50 rupees फॉर दैट, एंड देन इट्स अलाउड. So yeah, the video quality and the audio quality of this part of the entire tour is going to go south. So I'm really sorry about that. But the gardens are pretty. There is this large fountain in the center, which is really, really beautiful. And then you walk like this entire stretch of road, and then you come here, where this is like the main building in the Chowmahala Palace, and you can see that it has a very typical Muslim influence on its architecture and everything. So, and the area is quite large actually. I did not imagine that this would be such a big place. The tour of the Chowmahala Palace begins with this main structure in the center, which is the court of the Nizam. You walk through this beautiful palace garden to reach it. The palace itself is adorned by these gigantic chandeliers and bordered with these pretty archways. And in the center is the seat of the Nizam. It houses some vintage crockery and a fascinating collection of weaponry. And it also has a vintage car museum. So Chowmahala Palace tour is done, and now we are taking a small tea break. So we are sitting in this mini cart. After this, so we will be going like through the park, and we will be seeing the castle. Under to camera allowed nahi hai, but I'm going to show you what it looks like from the outside. Aapko idea aa jayega kitna royal hai. Completely falling short of words to explain how royal and regal and absolutely beautiful this palace is. I have not seen anything like this in a long, long time. And the gardens, the parks, and the trees, everything surrounding this is so plush and just so regal. It is amazing. And there is this one part of this park where you can like come near the fence and overlook the entire city of Hyderabad, and it's just so beautiful. And it's still not over, it's still not done. Abhi hum garden se yahan is park ke yahan pe aa rahe hain. It's almost like a patio, and this view is absolutely spectacular. Please do Falaknuma Palace, do not miss it for the world. This is splendid. Check these benches out. This is unbelievable. The views from this palace are absolutely incredible. This is breathtaking. ये जगह इतनी सुंदर, कामिंग और पीसफुल है कि चौमहला पैलेस में
धूप में चल चल के बहुत थकान आई थी, वो सारी थकान निकल गई है। आई एम फीलिंग सुपर फ्रेश, एज इफ आई हैव जस्ट वोकन अप। इट्स सो ब्यूटीफुल यार। ये बड़ी प्यारी सी स्टेयरकेस चढ़ के आए हैं दूसरी मंजिल पर, जहाँ पर एक बहुत खूबसूरत गैलरी है। एंड दिस ओवरलुक्स द पार्क दैट ओवरलुक्स द सिटी। आई एम सो कम्प्लीटली मेसमराइज्ड एंड एंथ्रॉल्ड बाय द ग्रैंडियर, द आर्किटेक्चर। तो ऐसा है कि फलकनुमा पैलेस आप सिर्फ और सिर्फ सैटरडे या फिर संडे को विजिट कर सकते हैं, और उसमें भी इट इज़ नॉट ओपन टू द पब्लिक, यू हैव टू डू ए बुकिंग थ्रू तेलंगाना टूरिज्म। और ये पूरा पैकेज आता है जहाँ पे आप सिर्फ फलकनुमा भी नहीं आ सकते, आपको सबसे पहले चौमहला करना पड़ेगा, फिर फलकनुमा एंड देन गोलकोंडा। तारीफ करो उस खुदा की फैज जिसने जहाँ बनाया, फलक पर आसमां और जमीन पे फलकनुमा बनाया। तो टूर जस्ट ख़त्म हुआ है। यू नो व्हाट, बाहर का पार्क, गार्डन और यहाँ का नज़ारा, एवरीथिंग इज़ नेचर, लेकिन अंदर इज़ लाइक ह्यूमन मिरेकल। द आर्किटेक्चर, द डिज़ाइन, द कल्चरल सिग्निफिकेंसेस ऑफ वेरियस कंट्रीज, द ग्रैंडियर एंड हाउ मच अटेंशन टू डिटेल एंड द क्वालिटी। ओ माय गॉड, द क्वालिटी, मतलब एक सीलिंग है अंदर जिसका पॉलिश कुछ 123 सालों से रिपॉलिश ही नहीं किया है, और वो अभी भी इतना ग्लीम कर रहा है जैसे बस कल ही बनाया हुआ हो। और इतने अलग अलग ढंग के, अलग अलग तरीके के इंटीरियर डिज़ाइंस हैं, मतलब आई वॉज इन लाइक डिफरेंट स्टेजेस ऑफ जॉ ड्रॉप्स ऑल थ्रू आउट द टूर। मेरे को लगता ही नहीं मैंने अपना मुँह कभी बंद किया होगा। इट वॉज़ ओवरवेलमिंग, मतलब आफ्टर अ पॉइंट मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं लेफ़्ट देखूँ या राइट देखूँ। और इनसाइड आउट दिस पैलेस इज ट्रूली अमेजिंग। इट इज़ फ्लैबरगास्टिंग। मेक टाइम एंड डू दिस पैलेस यार, आपकी पूरी ट्रिप इतनी यादगार बन जाएगी। दिस पैलेस इज़ प्रॉब्ली गोइंग टू बी द बेस्ट थिंग दैट वी हैव डन इन दिस एंटायर हैदराबाद ट्रिप, और अभी 6 दिन बाकी है। बट आई एम सो श्योर, मतलब मैं अपने आप को ये गारंटी दे रही हूँ कि इससे खूबसूरत मैं कुछ नहीं देखूँगी हैदराबाद में। इट इज़ दैट ब्यूटिफुल। और यहाँ पर होटल भी है, तो मतलब निज़ाम की रूम, निज़ाम की वाइफ की रूम, निज़ाम की बच्चों की रूम ऐसे भी मिलते हैं टू स्टे। कुछ बस 1-2 लाख रुपए भरने पड़ते हैं। यहाँ पे रेस्टोरेंट भी है जहाँ पे आप आकर खा सकते हैं, बट मिनिमम 50 की रिक्वायरमेंट होती है रेस्टोरेंट बुक करने के लिए। यहाँ पे जो डाइनिंग हॉल है, द डाइनिंग हॉल कैन अकोमोडेट अप टू 101 पीपल एट वंस। दैट इज़ लाइक अनदर डिफरेंट स्टोरी ओनली ऑफ द डाइनिंग टेबल एंड एवरीथिंग। मतलब वो इतना बड़ा हॉल है, इट्स लाइक अ रेक्टेंगुलर लॉन्ग हॉल, और हॉल के एक साइड से अगर आप विस्पर भी करते हो तो अकूस्टिक्स कुछ इस तरह से बने हुए हैं कि आप दूसरी साइड भी सुन पाओ। और हम लोग ने एक्सपेरिमेंट किया और बिल्कुल सुनाई दिया, क्लियर कट। लेकिन वहाँ पर अगर आपको डाइन करना है तो यू हैव टू ब्रिंग लाइक 50 पीपल विथ यू, एंड आई थिंक पर प्लेट कुछ 15,000 है, आई एम नॉट टू श्योर। तो खैर, अब निकल रहे हैं। नाउ वी आर गोइंग बैक टू द बस एंड दिस इज़ द लास्ट स्टॉप। नाउ वी आर गोइंग टू गोलकोंडा फोर्ट। यहाँ पे मच्छरों की आर्मी है, मतलब इतनी कि यहाँ की मैनेजमेंट आपको ओडोमॉस प्रोवाइड करती है ताकि आप यहाँ पर मच्छर लगाए आई एम सेइंग ओडोमॉस अप्लाई करके बैठे। वैसे जो साउंड एंड लाइट शो है वो है अमिताभ बच्चन की वॉइस में, और जगदीत सिंह की गज़ल है। Reverberated in these corridors, merchants and travelers from distant lands flocked to the teeming bazaars. But why is this place called Golconda? Oh, there are many legends about this name. तो अभी
लाइट एंड साउंड शो ख़त्म हुआ है, ये लाइट एंड साउंड शो कम और लाइट एंड सॉन्ग शो ज़्यादा था. टोटली स्किपेबल, नॉट सो इंटरेस्टिंग. बहुत सारे लोग निकल भी गए थे बट बिकॉज हमारा पैकेज था यहाँ पे लास्ट साइड से यहाँ पे होने वाला था तो हम चले आए. बट इवन इफ यू कम बाई दिस पैकेज, वॉट यू कुड डू इज लाइक आफ्टर फलक नुमा डोंट कंटिन्यू, गो होम और डू व्हाटएवर यू वांट टू डू एंड कम टू गोलकोंडा ऑन योर ओन एंड डू अ वॉकिंग टूर ऑफ गोलकोंडा फोर्ट. बिकॉज आज हमें गोलकोंडा देखने को मिला ही नहीं, वी वर जस्ट here for the show and it's like completely skippable. So hum log aaye hain Shri Kakatiya Deluxe Mess mein. यहाँ पे काकाटिया नाम के अलग अलग रेस्टोरेंट हैं, पता नहीं अभी सेम है या मतलब सेम फैमिली से बिलोंग करते हैं अलग है. बट हमारे एक फ्रेंड ने सजेस्ट किया था काकाटिया आ जाओ ऑथेंटिक आंध्रा फूड के लिए. दो वेज मील्स मतलब हम पर पर्सन हमने ऑर्डर करा है बिकॉज देर इज़ नो 1/2 शेयरिंग. तो वेज मील्स तो ऑर्डर करने ही हैं और उसके साइड में हमने नॉनवेज चिकन और मटन दोनों ऑर्डर किया है तो वो भी आना बाकी है. यहाँ पे हमें थाली मिली है और यहाँ पे कुछ कॉन्डिमेंट्स भी रखे हुए हैं. अच्छा, ये एक टाइप की दाल है, इन्होंने दो टाइप की दाल दे रखी है. ये मुझे चना दाल लग रही है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर्स है इसके और बहुत थोड़ी सॉल्टी है ज़्यादा. और इन्होंने दे रखी है करेले की सब्ज़ी. इसमें ये क्या चीज़ है, हरे बाप रे, इसमें ये बैडगी मिर्ची डाली है इन्होंने, जो लाल सूखी मिर्ची होती है वो वाली डाल रखी है. तो हम कैसे उसका फ्लेवर बहुत अच्छे से उतर के आया होगा. और ये करेले की सब्ज़ी अभी मैं ट्राई कर रही हूँ. है तो करेले की सब्ज़ी लेकिन मुझे भिंडी की तरह लग रही है. बहुत अच्छी है. मसाला उसमें थोड़ा सा कोकोनट डाला है, ड्राई कोकोनट, और ज़रा भी कड़वी नहीं है. अच्छा, साइड में हमने चिकन और मटन डिशेस ऑर्डर करे हैं. दिस इज़ लाइक मटन सूखा एंड दिस इज़ चिकन सूखा. तो मैं ये चिकन सूखा थोड़ा राइस पे लेने वाली हूँ. अभी राइस तो बहुत अच्छा लग रहा है, एकदम स्टर्डी वाला राइस लग रहा है. है बहुत बढ़िया. इसमें ना करी लीव्स का बहुत मस्त फ्लेवर आया है. ये भी थोड़ा ज़्यादा सॉल्टी है लेकिन वो ऐसे रहा है कि राइस के साथ मिक्स करने की वजह से वो थोड़ा माइल्ड हो रहा है. मटन में मैंने फर्स्ट टाइम काजू देखे हैं, आई थिंक बोनलेस है सारे पीसेस. ये पहली बार है कि मैं इतना सूखा मीट राइस के साथ खा रही हूँ. एकदम करी फ्लेवर्ड मटन है, टिपिकली इंडियन स्पाइसेस हैं. सो द फूड वॉज नाइस. इन्होंने करी लीव्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है अपने हर एक प्रिपरेशन में लेकिन बहुत अच्छा लगा. यहाँ की सर्विस भी बहुत अच्छी है. यहाँ पे सर्व करने वाले सारे कॉलेज स्टूडेंट्स हैं तो बहुत एनर्जेटिक है और फ्रेंडली भी है. तो इट हैज़ बीन फन कमिंग टू दिस रेस्टोरेंट. बट ऐसा है कि इतने थक चुके हैं, इतने थक चुके हैं, आज इतना बड़ा दिन था कि ज़्यादा देर टहलने का मन ही नहीं कर रहा है. अब बस घर पे जाके आई एम गोइंग टू क्रैश ऑन माई बेड बिकॉज कल सुबह भी जल्दी उठना है. तो बस पूरी एनर्जी अभी ख़त्म हो चुकी है आज के दिन की. सो आई गेस आई एम एंडिंग द व्लॉग हियर नाउ. टुडे वॉज अमेजिंग. फलकनुमा पैलेस वॉज दी बेस्ट. चौमहला वॉज ऑल्सो नाइस. गोलकोंडा आई थिंक यू शुड डू इट अलोन बाई योर सेल्फ एंड सी द फोर्ट रैदर दैन द लाइट एंड साउंड शो. एंड दैट्स इट, वी डिड अ लॉट टुडे. सो या एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. ऑलराइट, अंटिल नेक्स्ट टाइम, बाय बाय, गुड नाइट.